बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं चिकन ग्रेवी या फिर चिकन शोरबे वाले सालन की रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि बनेगा बहुत ही ज़बरदस्त। और चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। गैस पे रखिए कढ़ाई। अब इसमें शामिल कर देते हैं 1 कप ऑयल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑयल को गरम कर लेना है। अब इसमें शामिल कर देती हूँ 3 कटे हुए प्याज। प्याज़ों को हल्का गोल्डन कर लेना है। तो अब इसमें शामिल कर देती हूँ 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। पेस्ट को भून लेना है 2-3 मिनट तक। तो अब मैं इसमें शामिल कर देती हूँ 1/2 चम्मच रेड मिर्चों का पाउडर, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर शामिल कर दिया, 1 फुल भरा हुआ चम्मच धनिया पाउडर शामिल कर दिया। साथ ही शामिल कर देती हूँ 3 कटे हुए टमाटर और 2 कटी हुई ग्रीन मिर्चें। चम्मच चलाएंगे और अच्छा सा मसाला तैयार कर लेना। हाफ चम्मच नमक शामिल कर देती हूँ। नमक अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और साथ ही 1 चम्मच शामिल कर देते हैं मुर्गी मसाला। अब चूल्हा कर देते हैं बंद। एक ग्राइंडर जग ले लिया है, इसमें 1/2 कप पानी शामिल कर दिया है और इस मसाले को निकाल लेना है और अच्छी तरह पीस लेना है। ऑयल को छोड़ देना कढ़ाई में ही, ऑयल शामिल नहीं करना। थोड़ा थोड़ा अगर चला जाए तो कोई मसला नहीं है, लेकिन बाकी ऑयल जो है कढ़ाई में ही छोड़ना है। पीसे हुए मसाले को वापस पलट देते हैं। फिर से मीडियम फ्लेम चूल्हा जला दिया। अब इसमें शामिल कर देते हैं 1/2 kg चिकन। बोनलेस चिकन है ज़्यादातर। चिकन को अच्छी तरह कर लेना रोस्ट। 10-12 मिनट तक रोस्ट करना है और साथ और कुछ चीज़ें ऐड करनी है, वो भी बताती हूँ। दो छोटे से टुकड़े दालचीनी के शामिल कर देती हूँ और 1 मोटी इलायची शामिल करनी होती है, और जो है अभी गरम मसाले से निकली नहीं है, तो 1 मोटी इलायची भी गरम मसाले वाली इसमें शामिल करनी है, ताकि जो है चिकन की स्मेल दूर हो सके और टेस्ट भी अच्छा आएगा। जग में पानी शामिल करके जग के अंदर से मसाले को उतार लिया है और इसमें 2 गिलास पानी शामिल करने हैं। ढक्कन कर देते हैं बंद
और मीडियम फ्लेम चूल्हा रख के 15 मिनट तक पका लेना है। अब इसमें शामिल कर देती हूँ 2 सब्ज़ मिर्चें और सब्ज़ धनिया शामिल कर देती हूँ। बाकी भी चीज़ें शामिल करनी हैं। 1/4 चम्मच गरम मसाला पाउडर शामिल कर दिया। तो अब मैं इसमें शामिल कर देती हूँ ये वाली कसूरी मेथी। खुली कसूरी मेथी में कोई जायका नहीं होता। हाथों पे मसल के फिर शामिल कर देनी है इसमें। सारी चीज़ों को कर लेना अच्छी तरह मिक्स। तो ये देखें, चिकन ग्रेवी सालन कह लें या फिर कह लें चिकन शोरबे वाला, तो ये सालन बन के तैयार है और बड़ा ही ज़बरदस्त तरीके से तैयार हुआ है। तो अब डालते हैं एक सर्विंग प्लेट में। आते हैं फाइनल लुक की तरफ। हमारा बहुत ही ज़बरदस्त चिकन ग्रेवी कह लें या फिर चिकन शोरबे वाला कह लें, सालन बन के तैयार है। इसी के साथ ही वीडियो भी ख़त्म। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।